क्या आपकी इम्यूनिटी भी बदलते मौसम के कारण वीक हो जाती है, या फिर थोड़ा सा काम करने के बाद आप थकान महसूस करते हैं? क्या आप बार बार सर्दी, खांसी, जुकाम और अन्य एलर्जी संक्रमण से परेशान रहते हैं? अगर ऐसा है तो इसके लिए IMC आपके लिए लेकर आई है एलो-7 गोल्ड, जो शुगर और शुगर फ्री दोनों ही रूप में उपलब्ध है। IMC ने अपने एलो-7 गोल्ड में लेह लद्दाख में पाए जाने वाली सी बकथॉर्न फ्रूट यानी हिमालयन बेरी, एलोवेरा, केसर, अश्वगंधा, विटामिन C से भरपूर आंवला और हल्दी जैसे अनेक हर्ब्स को भी शामिल किया है। इसका सेवन आप सारा साल किसी भी मौसम में कर सकते हैं और खुद को रोगों से दूर रख सकते हैं। यह इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ साथ मानसिक और शारीरिक फिटनेस को भी बढ़ाता है। रोग प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत बनाएं। IMC एलो-7 गोल्ड को अपनाएं। गुड IMC। इस प्रोडक्ट की जानकारी लेने के लिए कंपनी की वेबसाइट www.imcbusiness.com पर विजिट करें।